अरे मंगरुआ, चाय लेके आओ। रख वहां। बाप बेटे का नहीं कराया था शादी, बेटा प्रेम का संग हुआ फला। कने लिखल है रे? ये तो देख ले बाबूजी हुचट गेले होते। अच्छा सुन, कल तोरा देखे आ रहा है, ठीक है? कहीं भाग मत जाइए। ना कहे बात शादी ब्याह ठीक होता मना कर दियो। बाबूजी मनवा है शादी। तेरी तेरहिया के बोले में लाज लगा हाउ। अरे मंगरुआ, कल कोची पहन भी रे? एक ही गो तो कपड़वे है, यही पहन के बैठ जेबे। पगला ही का रे, रंडवे मर्जे में सदियों ना होता। 10 रुपया ले, धोबिया कम से कपड़वा ले ली हैं, यही पहन के बैठ जाएंगे। और तिलकवा मिलतो ना तो ओकरा में से हमरा 10 रुपया दे देंगे। ठीक है बाबूजी, जाइयो। आवे में कोनो दिक्कत ना होली समझे जी। बहुत उठी था लई। ई कोची बोली था समझे जी? उब्बड़ खाबड़ हलई। कोची है ई? लुच लुच के मुरब्बा है, समधिन जी के दे दी। ठीक है ठीक है ठीक है। समधिन जी के भी ले आई तहल। पर तबीयत जरा गड़बड़ चल रहा है, बोलावा लड़का के देखे खातिर। अभी बोलावा था। अरे भोसड़िया करने ही रे। चल चल, ड्रामा कराही। प्रणाम करी ससुर जी के, एकदम लड़चटे रह गए नहीं। खुश रहा दामाद जी। कितना तक पढ़ाई कर लो है? 5वां पास है, 6ठा में एडमिशन कराने के लिए एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। बहुत बढ़िया, वेल डन। खाना बना लेते हो? कहे कि हमारी बिटिया को खाना बनाना नहीं आता है। खाना भी बना लेते हैं, चटा भी देते हैं। ये क्या बोल रहा है आपका लड़का? कोची चटा देता है? मेरा मतलब है कि चटनी भी बना लेते हैं। तब तो हमारी बिटिया यहाँ बहुत खुश रहेगी। रिश्ता पक्का करें समधी साहब, लड़का पसंद है हमको। ठीक है, लेन देन के बाद फोन पे कर लेवे के। जी समधी साहब, अपने के आज्ञा दी, चल ही हो। प्रणाम।